अगर आप एक ऐसा कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं जो गेमिंग भी करे, टाइपिंग भी स्मूथ दे और लुक भी प्रीमियम सेटअप जैसा लगे, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं EvoFox Ronin X75 मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। इस कीबोर्ड की प्राइस इंडिया में लगभग 4,999 रुपए के आसपास रहती है और इस प्राइस रेंज में ये कीबोर्ड काफ़ी प्रीमियम फीचर्स ऑफर करता है। सबसे पहले डिज़ाइन की बात करें तो ये एक 75% कम्पैक्ट कीबोर्ड है। मतलब डेस्क स्पेस कम लेता है लेकिन एसेंशियल कीज सब मिल जाती हैं। इसके साथ आपको मिलता है मेटल वॉल्यूम नॉब, PBT की कैप्स और एक क्लीन प्रीमियम लुक जो इसे सेटअप के लिए परफेक्ट बनाता है। अब आते हैं इसके फीचर्स पर। इसमें आपको मिलता है गैस्केट माउंट डिजाइन और 5 लेयर साउंड डैम्पनिंग, जिससे टाइपिंग बहुत सॉफ्ट और सेटिस्फाइंग लगती है और आवाज भी कंट्रोल्ड रहती है। इसके अंदर आते हैं GTM X येलो लाइनर स्विचेस जो स्मूथ होते हैं और फास्ट टाइपिंग और गेमिंग दोनों के लिए परफेक्ट है। सबसे अच्छी बात यह कीबोर्ड हॉट स्वैपेबल है, मतलब आप फ्यूचर में स्विचेस चेंज भी कर सकते हैं। अब परफॉर्मेंस की बात करें, इसमें आपको मिलता है 1000 हर्ट्ज पोलिंग रेट, मतलब अल्ट्रा फास्ट रिस्पॉन्स, गेमिंग के लिए बहुत अच्छा, और साथ में फुल एंटी घोस्टिंग सपोर्ट, मतलब मल्टीपल कीज प्रेस करने पर भी कोई इश्यू नहीं होगा। RGB लाइटिंग भी मिलती है जिसमें कई इफेक्ट्स हैं जो आपके सेटअप को और अट्रैक्टिव बनाती है। अब आते हैं कनेक्टिविटी पर। यह एक ट्राई मोड कीबोर्ड है, मतलब आप इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं, 2.4 गीगाहर्ट्ज वायरलेस से कनेक्ट कर सकते हैं या फिर वायर्ड मोड में भी यूज कर सकते हैं। आप एक साथ मल्टीपल डिवाइसेस पर यूज कर सकते हैं जैसे लैपटॉप, PC और मोबाइल। इसके अंदर 4000 mAh बैटरी दी गई है जो नॉर्मल यूज में काफी अच्छा बैकअप देती है। अब सॉफ्टवेयर की बात करें, यह कीबोर्ड विंडोज और मैकओएस दोनों को सपोर्ट करता है और साथ में मल्टी OS वेब सॉफ्टवेयर भी मिलता है जहां आप कीज रिमैप कर सकते हैं, मैक्रोस बना सकते हैं और RGB कस्टमाइज कर सकते हैं। अब अगर रेटिंग्स और रिव्यूज की बात करें तो यूजर्स इस कीबोर्ड को काफी पसंद कर रहे हैं, खासकर इसकी बिल्ड क्वालिटी, स्मूथ टाइपिंग एक्सपीरियंस और वायरलेस फ्लेक्सिबिलिटी को। प्राइस के हिसाब से इसे वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट माना जा रहा है। अब बात करते हैं प्रोस की। प्रीमियम टाइपिंग फील, स्मूथ स्विचेस, ट्राई मोड कनेक्टिविटी, RGB कस्टमाइजेशन और स्ट्रॉन्ग बैटरी बैकअप। अब कॉन्स भी जान लेते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड होने की वजह से थोड़ी साउंड आती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि साउंड डैम्पिंग के कारण यह ज्यादा लाउड नहीं है। और अगर आप पहली बार मैकेनिकल कीबोर्ड यूज कर रहे हैं तो शुरुआत में थोड़ा अलग फील लग सकता है, लेकिन थोड़े टाइम में आप कंफर्टेबल हो जाते हैं। अब कंपैरिजन की बात करें, बजट कीबोर्ड्स में आपको बेसिक फीचर्स मिलते हैं और हाई एंड कीबोर्ड्स बहुत महंगे होते हैं, लेकिन ये कीबोर्ड बीच का परफेक्ट बैलेंस देता है, जहां आपको प्रीमियम फीचर्स भी मिलते हैं और प्राइस भी रीजनेबल रहता है। तो अगर आप एक ऐसा कीबोर्ड चाहते हैं जो गेमिंग और टाइपिंग दोनों के लिए अच्छा हो, वायरलेस हो और प्रीमियम फील दे, तो EvoFox Ronin X75 डेफिनेटली एक स्ट्रॉन्ग ऑप्शन है। इस प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से लेटेस्ट प्राइस और ऑफर्स चेक कर सकते हैं।